अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं और ये मेरी बेटी हम आए हैं हेड सेफन पे। ये देखें जी, हम आज इंजॉय करने के लिए आए हुए हैं। मैं और मेरी बेटी दोनों। देखें जी, ये हेड सेफन मेलसी के करीब है बिल्कुल। यहाँ से तकरीबन 10 किलोमीटर मेलसी है। ये आप देख सकते हैं दरिया की सूरत हाल। तो दरिया में इधर तो पानी मतलब कि इतना ज़्यादा नहीं है। तो ये आप भी देखें सूरत हाल दरिया की।